हम लोग बहुत दिमाग से आपको बैठा बैठा बहुत छोटे आदमी हो वो आपकी आदमी हो जाएगा बता तुमने पता नहीं हां पता करो सकता हां मैं ये काम सुनने को नहीं पता ऐसा तब शादी नहीं करता हूं मुंह कान करना बात ये देखिए यानी पता काम नहीं है तो उसको बड़ा सब लगता है जेब के बेटे बात नहीं फिर ऐसे जाता हूं कभी बात तुम वहां पास आने ये नहीं बात कभी मैं पापा को यहां बोल के शादी करके आया इधर सब कुछ तो मैं सारा बाकी पापा नहीं मैं सोचता तुम खाओ तुम तो करते हैं खाओ बट वो चीज मेरी तरफ चला आपके लिए ये ना मुझे पता है आपका अरे वहां क्या क्या बोलते हैं भेजा से वो आपकी वाली पेंटिंग है ऐसा मुझे नाम है अभी नहीं अभी काम करते हैं या तो बात हो गया या दो दो स्टेप मैं पता नहीं स्टेप वो जीता अच्छा मैं कॉपी नहीं ये क्या बढ़िया आप हाथ में को बोलो बात नहीं वो कर लो यार उसको नहीं मतलब कुछ भी मुझे जल्दी जो पास है मैं कौन किसको मेरी इस पे बात कैसे करेंगे इस टाइम जब से नहीं हमें जाके काम करके नहीं भाई तुझे तो हमारे पास काम नहीं कराना था तुम लोग क्यों कर रहा है क्यों बंदा से जल्दी बुला क्यों मेरे को वहां से करने बुलाया और फिर करने को आपने छोड़ बोला